أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، یہ سورہ اخلاص کا درس ہے. قرآن کریم کے آخر میں، آخر سے تیسرے نمبر پہ یہ سورت ہوتی ہے، سورہ اخلاص. اس سورت کا نام اخلاص رکھا گیا ہے. اخلاص کہتے ہیں کہ اپنے دل کو کسی کے لیے خالص کر دینا، اپنے دل کو کسی کے لیے خالص کر دینا، کہ میرے دل میں صرف تمہاری محبت ہے، جیسے کہتے ہیں. اس نے اپنے دل کو اس کی محبت کے لیے خالص کر دی، تو ایسے ہی اپنے دل کو اللہ کی توحید کے لیے خالص کر دینے کی بات اس سورت میں کہی گئی ہے. اس لیے سورت کا نام سورہ اخلاص رکھا گیا، یعنی اپنے دل میں اللہ جل شانہ کی توحید، اللہ جل شانہ کی توحید، کہ اللہ اور معبود ایک ہی ہو سکتا ہے، اس کو توحید کہتے ہیں. گجراتی میں اس کو ایکیشور واد کہتے ہیں، ایکیشور واد، یعنی اللہ ایک ہی ہے، معبود ایک ہی ہے، دو نہیں ہو سکتے. اس صورت میں خاص طور سے اس کو ذکر کیا گیا، اس لیے اس کا نام سورہ اخلاص رکھا گیا ہے. اس کے نازل ہونے کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، کن حالات میں یہ سورت نازل ہوئی؟ روایتوں میں آتا ہے، لیکن اس روایت سے پہلے ہم عرب کا معاملہ سمجھ لے بیٹھے ہیں کہ عرب کے اندر نسب اور پیڈی نامہ، جس کو ہم گجراتی میں کہتے ہیں، اس کا بہت زور تھا. آدمی اپنے بہت دور تک، کئی پیڑھیوں تک کے نام آدمی اپنے یاد رکھتے تھے، اور اپنے تو کیا، اپنے جانوروں کے نام یاد رکھتے تھے. تو اپنے یہاں جانور پالنے کا رواج نہیں ہے. ہم لوگ سواریوں کے لیے گاڑیاں استعمال کرتے ہیں، وہ لوگ سواری کے لیے گھوڑے اور اونٹ اور دوسرے جانور استعمال کرتے تھے، ان کے نام رکھتے تھے. جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے بھائی، فلانی کار، فلانی کار، فلانی کار، ایسے ان کے یہاں گھوڑا، خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھوڑوں کے نام ہے. تو جانوروں کے نام ہوتے تھے کہ بھئی یہ گھوڑا میرا، اس کا یہ نام، اس کی ماں جو تھی اس کا یہ نام، اس کی ماں کا یہ نام، اس طرح سے جانوروں کے سلسلے یاد ہوتے. ان کے اندر بہت زور تھا اس چیز سے، اور اس کے فائدے بھی ہوتے ہیں. پیٹی نامہ جو ہوتا ہے نا، اس لیے کہ کچھ چیزیں تو اللہ جل شانہ انسانوں کو ان کی وارثائی میں دیتے ہیں، کچھ صفات ایسی ہوتی ہے جو خاندانوں سے چلی آ رہی ہوتی ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ بھئی آدمی خاندانی آدمی ہے، خاندانی آدمی کبھی ایسی اوچھی حرکت نہیں کر سکتا، اس لیے کہ اس کے خاندان میں سے اچھی صفات چلی آ رہی ہوتی ہے. خیر، تو عربوں میں اس کا بہت رواج تھا، وہ ہر چیز میں پیڑھی نامہ اور نسب تلاش کرتے تھے. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب لوگوں کو توحید کی دعوت دینا شروع کی، لوگوں کو ایک اللہ کی طرف بلانا شروع کیا کہ یہ معبود جو تم لوگوں نے بنا کے رکھے ہیں، یہ معبود پوجنے کے لائق نہیں ہے، ان کے پاس کوئی طاقت نہیں ہے، یہ تو اپنا ڈیفینس نہیں کر سکتے، تمہارا کیا کریں گے، اس طرح سے لوگوں کو سمجھانا شروع کیا، ایک اللہ کی طرف آ جاؤ. تو کچھ لوگوں نے اللہ جل شانہ کے بارے میں بھی الٹے سوال الٹے سلٹے کرنا شروع کر دیے. انہی سوالوں میں سے ایک آدمی آیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھتا ہے کہ بھئی آپ اللہ کی طرف لوگوں کو بلاتے ہو، تو وہ اللہ کس چیز سے بنا ہے؟ ان کا تو ذہن وہی بوتوں والا تھا نا، کہ یہ بوت ربڑ کا بنا ہوا ہے، یہ مٹی کا بنا ہوا ہے، یہ پلاسٹک کا بنا ہوا ہے، جیسے ایسا تصور ہوتا ہے. تو کہ تم بہت بڑے ایک معبود کی اور ایک اللہ کی دعوت دیتے ہو، تو اللہ سونے کا بنا ہوا ہے یا چاندی کا بنا ہوا ہے یا کسی اور دھاتو سے بنا ہوا ہے؟ یہ سوال کیا، اس پر یہ سورت نازل کی گئی.
एक रिवायत में ऐसा है कि दो आदमियों ने आकर ऐसा सवाल किया कि अल्लाह ताला शानों का पेढ़ीनामा क्या है, तुम जो अल्लाह कहते हो तो किस खानदान से ताल्लुक रखता है, नौजुबिल्ला अल्लाह के अब्बा कौन है, किससे पैदा हुआ है और उसकी औलाद वगैरह कौन है, ऐसे सवाल किए। इस पर यह सूरत नाजिल हुई और इस सूरत में वाज़े कर दिया गया कि अल्लाह जल्ल शानहू क्या है। तौहीद इसके अंदर खास तौर से बयान की गई, जैसे पिछले एक दर्स में अर्ज किया गया था कि कुरान करीम के सब्जेक्ट तीन चीजें हैं। कुरान किस सब्जेक्ट की बुक है तो उसके अंदर तीन चीजें खास तौर से जिक्र की गई है, एक है तौहीद, एक है रिसालत और तीसरा है माद यानी लाइफ आफ्टर डेथ, मौत के बाद की जिंदगी। तो ये कुरान के मेन सब्जेक्ट है तीन चीजें, इसमें से ये सूरत जो है सूरह इखलास, इसमें एक सब्जेक्ट तौहीद को बहुत अच्छी तरीके से और पूरे तौर पर तौहीद का सब्जेक्ट इस एक सूरत के अंदर बयान किया गया। और भी बहुत सारी जगह तौहीद की बात कही गई है लेकिन ये सूरत टोटली तौहीद पर है, इसलिए इस सूरत का सवाब, पढ़ने का सवाब तिहाई कुरान के बराबर है, यानी 1/3 कुरान के बराबर सवाब इस एक सूरत के पढ़ने का। इसलिए कि तीन सब्जेक्ट है कुरान करीम के, तौहीद इसमें से एक सब्जेक्ट है, 1/3 ऑफ द सब्जेक्ट ऑफ द कुरान करीम ये सूरत है, इसलिए सूरत को पढ़ने का सवाब तिहाई कुरान के बराबर है। रिवायतों में बात मौजूद है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने एक दिन सहाबा में ऐलान किया कि भाई सब जमा हो जाओ, सब जमा हो जाओ, बहुत सारा मजमा जमा हो गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं तुम्हें 1/3 कुरान पढ़ के सुनाता हूँ। लोग मुतवज्जे हो गए, फिर आप अलैहिस्सलाम ने यह सूरह इखलास जिसको हम कुल अल्लाह की सूरत कहते हैं वो पढ़कर सुनाई और फिर फरमाया कि इसका सवाब तिहाई कुरान के बराबर है। बड़ी फायदे वाली यह सूरत है, इसलिए सूरह काफिरून का जो दर्स आया था कुल या अय्युहल काफिरून, उसमें भी वो रिवायत जिक्र की गई थी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ाना अपने फजर से पहले की जो दो सुन्नत थी उसमें और मगरिब के बाद की दो सुन्नतों में खास तौर से पहली रकात में कुल या अय्युहल काफिरून और दूसरे में कुल हुवल्लाहु अहद की सूरत पढ़ रहे थे। इसकी वजह से अंदर में जो तौहीद का ईमान है वो पुख्ता और मजबूत होता है, अल्लाह के निशानों पर जो ईमान है मजबूत होता है। और फिर कुछ रिवायतों में भी है कि ये एक सूरत और उसके बाद की दो सूरतें कुल अऊज़ु रब्बिल फलक और कुल अऊज़ु रब्बिन नास, इन दोनों का नाम मुआवज़तैन भी है, जैसे इस सूरत का नाम सूरह इखलास है वैसे उन दोनों का कम्बाइंड नेम मुआवज़तैन भी है। तो इन तीन सूरतों के मुतालिक भी बहुत सारी फजीलत रिवायतों में मौजूद है कि मैं रात को आदमी पढ़कर सोएगा तो ये उसके लिए हर किस्म की परेशानी से बचने के लिए काफी है। फिर एक सहाबी के बारे में हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत है कि एक आदमी ने अगर अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे सूरह इखलास से बहुत मोहब्बत है, इसमें अल्लाह की तौहीद बयान की गई है, अल्लाह की सिफात बयान की गई है, तो जैसे मुझे अल्लाह से बड़ी मोहब्बत है वैसे सूरह इखलास से बड़ी मोहब्बत है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सूरत की मोहब्बत ने तो तुझे जन्नत में दाखिल कर दिया सिर्फ मोहब्बत रखने पर यार। तो इसलिए बड़ी अजीम और फायदे वाली सूरत है। इस सूरत पाक को हमें अपने मामूलात में, जैसे सोने वक्त है और फजर की सुन्नतों में है, मगरिब के बाद में भी है, इसमें खूब पढ़ते रहना इस सूरत को दिन भर में, 3 मरतबा यह सूरत पढ़ लो पूरे कुरान के पढ़ने के बराबर सवाब है। इसलिए जब थोड़ा टाइम होता है ना, जैसे बैठे हुए थे किसी के इंतकाल की खबर आएगी, फलाने साहब जहाँ लंदन में इंतकाल हो गया या जैसे कि यूपी में इंतकाल हो गया, बहुत दूर है, हम जनाजे में शरीक हो सकने वाले नहीं है, तो बैठे हैं तो क्या करें, 1 मिनट हम अपने काम को स्टॉप करके 3 मरतबा सूरत पढ़े और बख्श दीजिए कि भाई अल्लाह इसका सवाब फलाने बंदे को बख्श दे। तो लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि फिर हम ऐसा गए कि रोजाना सुबह में 3 मरतबा सूरत पढ़ लेंगे फिर कुरान को हाथ नहीं लगाएंगे, इसलिए कि मैं तो रोज एक कुरान का सवाब पा लेता हूँ, क्या जरूरत है। गुज़श्ता भी सूरह कुल या अय्युहल काफिरून में भी यह बात अर्ज की गई थी कि इस किस्म की हदीस की वजह से हम गलत फहमी ना पाल लें कि फिर कुरान की तलावत ही छोड़ दें।
कुरान के मुस्तकिल तौर पर तिलावत ये अलग चीज है, इसके फायदे इसकी बरकत है वो अलग जगह पर है, उसको न करने के नुकसान भी है। और इस किस्म की स्पेशल सूरतों के फजाइल, जैसे हम रोजाना खाने में, हम रोजाना खाना अपने एतबार से खाते होते हैं, लेकिन कभी कभी स्पेशल डिश भी आ जाती है, कभी हम किसी होटल से कोई हम ऑर्डर कर लेते हैं, तो ऐसी ये इन सूरतों के फजाइल है, इससे फायदे हैं, तो उसको अलग तौर पर हासिल कर लेना चाहिए। तो इस सूरत को और सूरह कुल या अय्युहल काफिरीन को बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि इन दोनों सूरतों को और इनके तर्जमों को खास तौर से, इनका जो मतलब है ये अपने बच्चों बच्चों को सिखाओ, ताकि हमारे बच्चों के अंदर अल्लाह जल्ल शानहू की तौहीद जम जाए और कुफ्र और शिर्क की नफरत दिलों में जम जाए। हदीस पाक में आता है जिसका खुलासा है कि वो आदमी ईमान का मजा चखने वाला होता है जिसके अंदर तीन सिफात हो। ईमान का मजा जो आता है ना, जैसे हमें किसी चीज में मजा आता है तो हम उसके ऊपर लगे हुए हैं, जैसे आईपीएल का सीजन चल रहा है, आईपीएल में मजा आ रहा है तो खड़े खड़े भी किसी जगह देखने का मौका मिल गया तो थकन महसूस नहीं हो रही है, घंटे घंटे खड़े हो जाते, मजा आता होता है। तो ऐसे जब बंदों को ईमान में मजा आना शुरू हो जाए, आमाल में मजा आना शुरू हो जाए, तो फिर तो कोई मुश्किल ही ना रहे ना। मुश्किल तब है कि भाई नफ्स मानता नहीं है और आमाल की तरफ चलना है। तो हदीस पाक में है कि तीन चीजें ऐसी हैं कि जिसकी वजह से ईमान का मजा आ जाता है, जिसके अंदर ये तीन सिफत पाई जाए उसको ईमान का मजा आने लगे, ज़ाक़ा ताअमुल ईमान, ऐसे अल्फाज है हदीस के। उसमें एक चीज ये है कि बंदे को ईमान में से कुफ्र की तरफ लौटना इतना बुरा लगे, इतना बुरा लगे, इतनी नफरत हो ईमान में से कुफ्र की तरफ जाने की, जैसा कि आग में कूद जाने से आदमी डरता और नफरत करता है कि आग जलाई गई और उनको क्या है कि मैं इसमें कूद जाऊँ तो मजा आएगा, नहीं कूदेगा, अपने आप को जितना हो सकेगा बचाएगा। ऐसे ही बंदा ईमान से कुफ्र की तरफ जाने को इतना ही नापसंद करे, इतना ही नफरत करे, फिर उसको ईमान का मजा आने लगेगा। तो अपने बच्चों बच्चों को ये सूरत और सूरह कुल या अय्युहल काफिरून, इसका मतलब हो सके तो आप गुजराती में लिखवा लीजिए और अपने बच्चों बच्चों को ये पहुंचाइए, घर की औरतों को पहुंचाइए, इसलिए कि जहरीली हवाएं, जैसे वायरस हो तो वायरस चलते होते हैं तो डॉक्टर्स इसकी ये हिदायत देते हैं कि भाई आप ज्यादा बाहर ना निकला करें, निकलना है तो मास्क पहनकर निकलिए और फिर ये इम्यून सिस्टम बढ़ाने के लिए डोजेस लीजिए और फला फला बहुत सारी तरकीबें बतलाते हैं, भाई वायरस चल रहा है अभी। ऐसे ही फिजा के अंदर कुफ्र और शिर्क और गुमराही और जलालत के वायरस खूब चल रहे हैं, इसलिए कि हम 15वीं सदी में जी रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के बाद ये 15वीं सदी चल रही है, कयामत से करीब करीब जैसे जैसे जमाना जा रहा है वैसे माहौल के अंदर कुफ्र शिर्क जलालत और गुमराहिया इस किस्म के वायरस बहुत बढ़ रहे हैं। ऐसे में अपनी इम्यून सिस्टम, ईमानी इम्यून सिस्टम की हिफाजत के लिए, जैसे रस्सी के दो डोट नहीं कहते, दो डोट रस्सी के पोलियो के, ऐसे ही पोलियो की तरह से और ये रस्सी की तरह से कि ये दो सूरतें हमारे लिए भी इसके मतलब सही होने, दिल के अंदर जम जाने चाहिए, बच्चों बच्चों में और तो औरतों के अंदर हो जाना चाहिए, इतनी बड़ी फायदे की ये चीजें हैं। खैर, ये तो इस सूरत के फवाइद और इस सूरत के फजाइल थे। अब इस सूरत के अंदर अल्लाह जल्ल शानहु ने जो कुछ बयान किया है उसका हम खुलासा देखते हैं। अल्लाह जल्ल शानहु फरमाते हैं, कुल हुवल्लाहु अहद, कहे नबी जी आप उन लोगों से फरमा दीजिए कि वो अल्लाह अकेला है, तने तनहा है। असल में ये सूरत लोगों के सवाल के जवाब में नाजिल हुई है, इसलिए उसका स्टार्टिंग ही ऐसा है कि आप उन लोगों से फरमा दीजिए, यानी उनको जवाब दे दीजिए, हुवल्लाहु अहद, उनको बतला दीजिए कि अल्लाह अकेला है। अहद कहते अकेले को और वाहिद कहते एक को, या वाहिद का लफ्ज नहीं है, वाहिद जो होता है उसको भी एक कहते हैं और उर्दू के हिसाब से तो इसको भी एक ही कहेंगे कि अहद, एक अकेला, ऐसा ही तर्जुमा। लेकिन अरबी में फर्क है दोनों में, अरबी में वाहिद और अहद के लफ्ज का फर्क है। वाहिद के उसके साथ दो तीन चार ऐसी सब चीजें होती है और वाहिद इसको कहते हैं कि जो एक है लेकिन दूसरी चीजों से बना हुआ है, जैसे ये टेबल, टेबल एक ही है मेरे सामने लेकिन ये पार्ट्स से जोड़कर बनाया गया है, मुख्तलिफ किस्म के पार्ट्स से इसको जोड़कर टेबल बनाया गया है, तो उसको वाहिद कह सकते हैं, लेकिन इस टेबल को अहद नहीं कह सकते। अहद कहते हैं कि जो कोई पार्ट्स नहीं है इसके, वो तने तनहा अकेला है,
उसके मुकाबले का कोई नहीं है, इसको हक कहते हैं। तो नबी जी आप फरमा दीजिए इन लोगों को कि अल्लाह अकेला है, अल्लाहुस्समद जो बेनियाज है। इसमें भी हमारे यहाँ तर्जमा हम उर्दू में बेनियाज करके छोड़ देते हैं, इसलिए कि उर्दू हमारी अरबी के मुकाबले में गरीब जुबान है। अरबी बहुत मालदार जबान है, बहुत मालदार। ऐसा कह लीजिए कि अगर अरबी जक़ात निकाले तो बाकी सब लैंग्वेज उसकी जक़ात से खावे। बहुत लफ्ज है अरबी के अंदर एक एक बात को बतलाने के लिए जरा जरा सा फर्क के साथ। तो अल्लाहुस्समद कि अल्लाह बेनियाज है, जिसको किसी की परवाह, किसी की जरूरत, कभी किसी की तरफ लालच और कभी किसी की कोई किसी किस्म की जरूरत नहीं, उसको किसी चीज की जरूरत नहीं, न अभी न बाद में न भविष्य में। इसको कहते हैं अस्समद, बिल्कुल बेनियाज। यानी अब कोई आदमी ऐसा समझ ले कि भाई अल्लाह ताला शान हो हमसे इबादत के लिए कहते हैं, हमसे माल खर्च करने के लिए कहते हैं, तो इनको जरूरत है नऊज़ु बिल्ला। या कोई ऐसा समझे कि भाई बंदों की जरूरत पूरी करने के लिए अल्लाह हमारे माल का और हमारी चीजों का और हमारे टाइम का मोहताज है, नऊज़ु बिल्ला मिन ज़ालिक। कोई ऐसा ना समझ ले, इसलिए फरमाया अल्लाहुस्समद, अल्लाह को किसी की कोई जरूरत नहीं है। लम यलिद वलम यूलद, ना उससे कोई उससे कोई पैदा हुआ है, न वो खुद किसी से पैदा हुआ है। यानी उसका कोई ऐसा वंश वेला और पेढ़ी नहीं है। असल में ये सब कमजोरी की बातें होती है। जैसे मैं अकेला आदमी हूँ, मैं अकेला जिंदगी गुजारना चाहूँ तो सक्सेसफुल लाइफ नहीं गुजार सकता। मुझे बाहर में दोस्त मिल जाएंगे, कारोबार में लोग मिल जाएंगे, लेकिन जब अकेला घर जाऊंगा तो फिर मुझे किसी के खौफ की जरूरत पड़ती है। गुजराती मुझे उसको खौफ कहते हैं ना, कि मुझे खौफ की जरूरत पड़ती है, उम्स चाहिए। वो इंसान की कमजोरी है, इसलिए फिर इंसान घर बार करता है कि उसके माँ बाप होते हैं, भाई बहन होते हैं, फिर उसकी बीवी होती है, बच्चे होते हैं, पूरा एक खानदान कबीला होता है, उसके साथ मिलकर एक सपोर्ट के साथ एक खड़ा हुआ हुआ है। लेकिन अगर किसी का सपोर्ट ना हो, कोई फैमिली नहीं और कोई भी उसका सपोर्ट करने वाला नहीं, तो इंसान कमजोर है। ये इंसान की कमजोरी है कि उसके लिए माँ बाप भी, वो किसी से बना हुआ है और उसके पीछे भी लोग बनते हैं, कमजोरी की बात होती है। और नऊज़ु बिल्लाह अल्लाह कमजोर नहीं है, अल्लाह जल्ले शानहु तने तनहा है। इसलिए अल्लाह की कोई औलाद भी नहीं है और अल्लाह जल्ले शानहु भी किसी की औलाद नहीं है। लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और उसके बराबर का भी कोई नहीं है। यानी ये कि भाई चलो ये अल्लाह जल्ला शान, जैसे होता ना कि भाई फला फला कंपनी है मार्केट के अंदर, जैसे नेटवर्क प्रोवाइड करना लोगों को, कम्युनिकेशन के लिए नेटवर्क प्रोवाइड करना, इसके लिए ये कंपनी है तो दूसरी कंपनी भी है उसके बराबर की। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, अल्लाह जल्ला शान के बराबर का कोई नहीं है। ये निज़ाम कायनात संभालना और उसके बराबर का कोई इसमें नहीं हो सकता, कोई इसके बराबर और हमसर नहीं है। वलम यकुन लहू कुफुवन अहद, इस सूरत पाक के अंदर शिर्क की मुकम्मल तौर पर नफी कर दी गई कि कोई किसी तरीके से में भी अल्लाह जल्ले शानहु के साथ कोई किसी को शरीक नहीं कर सकता। जितनी वजह हो सकती है सबकी नफी कर दी गई। शिर्क की कितनी वजह होती है, लोग क्यों किसी को अल्लाह के साथ शरीक करते हैं? कभी लोग तादाद में शिर्क करते हैं, यानी ऐसा समझते हैं कि इतना बड़ा निज़ाम है एक आदमी कैसे संभाल सकता है। बड़ा निज़ाम होता है, जैसे बड़ा ज़िला होता है तो उसके लिए दो कलेक्टर रखे जाते हैं। सुना है शायद, पता नहीं मुझे, लेकिन सुनी हुई बात है कि लंदन इतना बड़ा शहर है कि उसके लिए 20 से ज़्यादा कलेक्टर चाहिए उस सिटी को कंट्रोल करने के लिए, ज़िले को कंट्रोल करने के लिए। ऐसे ही हो सकता है कि किसी और जगह पर भी हो, बड़ा शहर है, बड़ा राज्य है तो उसको डिपार्टमेंट के लिए और ज्यादा लोग तकसीम करने पड़ते हैं। तो कभी लोग ऐसा समझते हैं कि भाई जरूरत है कि एक से ज्यादा खुदा हो, दो तीन चार, तो उसको पहले से जिक्र कर दिया कि अहद अकेला है, सारा निज़ाम अकेला तरह तरह संभालने वाला है, दो तीन चार नहीं है। जैसे और मजहब में है कि भाई सारे डिपार्टमेंट तकसीम किए हुए हैं, रोजी का डिपार्टमेंट लक्ष्मी देवी को दिया गया है और एजुकेशन का डिपार्टमेंट सरस्वती देवी को दिया गया है, ऐसे लोगों ने बनाया हुआ है। लेकिन अल्लाह जल्ले शानो तने तनहा है, इसको किसी की जरूरत नहीं है, वहाँ दो की कोई जरूरत ही नहीं, बल्कि अगर दो हो तो निज़ाम खराब हो जाए। कुरान करीम ने फरमाया लौकान फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफसदता, कि अगर
एक के बजाय दो खुदा हो तो कब का भी ये निजाम खत्म हो गया होता। ये हजारों करोड़ों सालों से ये आसमान और जमीन का निजाम के सूरज बिल्कुल एक टाइम से निकल रहा है। अब देख लीजिए कि आज अप्रैल के 11 तारीख है ना, आज जो सूरज के तुलु होने का टाइम है, सूरज के गुरुब होने का टाइम है, आज से हजार साल पहले भी वही टाइम था, 100 साल के बाद भी वही टाइम रहेगा, बिल्कुल सेकंड का भी फर्क नहीं होता उस निजाम के साथ ये चल रहा है। अगर दो खुदा होते तो कोई कहता है नहीं बीस मरदा मैं चाहता हूँ कि सूरज थोड़ा लेट हो, मतलब वो कहते हैं टाइम से होना चाहिए, फिर झगड़ा हो जाता और निजाम टूट फूट जाता। दो खुदा नहीं है, एक खुदा है, इसलिए तो कायनात का निजाम टिका हुआ है। खैर दूसरी वजह शिर्क की होती है कि कभी मनसब और मरतबे में शिर्क होता है, जैसे अल्लाह के साथ किसी और को रिस्क का देवता समझ लिया कि मनसब तकसीम करने पड़ते हैं, जैसे कोई आदमी प्रेसिडेंट बनता है तो उसको फिर उसकी बॉडी बनानी पड़ती है और उसके साथ लोगों को डिपार्टमेंट तकसीम करने पड़ते हैं, तो ऐसे नऊज़ुबिल्लाह को ऐसा समझ ले कि अल्लाह जल्ले शानु चलो सबका खुदा है लेकिन उसको डिपार्टमेंट तकसीम करने पड़ेंगे तभी उसकी हुकूमत चल सकती है। डिपार्टमेंट तकसीम नहीं करेगा तो लोग उसकी बगावत करेंगे, उसकी हुकूमत नहीं चल सकती, लोग ऐसा ना समझे, इसलिए उसको भी फरमा दी अल्लाहुस्समद कि अल्लाह जल्ले शानु बिल्कुल बेनियाज है, किसी की उसको जरूरत नहीं है। निजाम कायनात चलाने में वो न फरिश्तों का मोहताज है, न इंसानों का मोहताज है, न नबियों का मोहताज है, न वलियों का मोहताज है, किसी का भी मोहताज नहीं है। पूरा निजाम कायनात वो तने तना खुद चला सकता है और चला रहा है। तीसरी चीज होती है कभी शिर्क इसलिए पैदा होता है कि खुदा के लिए खानदान मान लिया जाता है, जैसा हमारा खानदान हमारी फैमिली है तो अल्लाह की फैमिली की नहीं होनी चाहिए। फिर लोगों ने मान लिया कि अल्लाह का बेटा, ईसाइयों ने ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा मान लिया, ईसाइयों में एक और डिपार्टमेंट और एक और फिरका है जिन्होंने समझ लिया कि भाई तीन मिलकर खुदा बनते हैं, मेरी जो है मरियम वो एक खुदा है और जीसस यानी ईसा एक खुदा है और गॉड यानी अल्लाह एक खुदा है, तीन मिलकर यानी खुदाई तकसीम होती है। इस तरह से यहूदियों ने उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा समझ लिया था, तो कभी लोग इस तरीके से अल्लाह के साथ शिर्क करते हैं, भाई ये अल्लाह का बेटा है तो जैसे वारसाई तकसीम होती है ऐसे खुदाई भी इसके अंदर आई हुई है। तो इसीलिए फरमा दिया लम यलिद वलम यूलद, उसका कोई खानदान ही नहीं है, ना वो किसी से बना हुआ है ना उससे कोई बने हुए हैं, इन्हें पैदा कोई नहीं हुए है, तो इसलिए खानदान के अंदर फिर खुदाई तकसीम होने की बात ही गलत है, वो अकेला है और अकेला ही निज़ाम संभाल रहा है। और चौथी वजह शिर्क का चौथा सबब यह है कि बास कौमें शख्सियतों के बारे में फर्ज कर लेती है कि उनके काम कर सकते हैं और खुदा पर असरअंदाज हो सकते हैं कि भाई फलाना जो है ना बहुत ज़्यादा उसका पावर है और उसकी पॉपुलरिटी है और इसकी वजह से वो हुकूमत पर असरअंदाज होता है। जैसे हम दुनिया के हुकूमत में देखते हैं ना तो आदमी बहुत ज़्यादा पावरफुल है, गवर्नमेंट पर भी ये असर कर सकता है, इसलिए गवर्नमेंट को उसकी बात माननी पड़ती है। ऐसे ही लोगों ने समझ लिया कि फलानी देवी और फलाने देवता ये बहुत पावरफुल है, खुदा को इनकी बात माननी पड़ेगी, नहीं मानेंगे तो उनकी खुदाई नहीं चलेगी नऊज़ु बिल्लाह, इसलिए खुदा ने इनको डिपार्टमेंट दिए हुए हैं, तो फिर इस तरह से लोग शिर्क शुरू कर देते हैं। खैर तो किसी भी वजह से इस सूरत के अंदर बतला दिया कि अल्लाह अकेला है, बेनियाज है, उसकी कोई खानदान और फैमिली नहीं है कि वो उससे कोई पैदा हुए हो या वो किसी से पैदा हुआ हो, और लम यकुल लहू कुफुवन अहद, उसका कोई बराबर भी नहीं है कि वो उसके ऊपर रौब जमा सके, ऐसा कोई नहीं है। तने तनहा अल्लाह जल्ले शानू पूरे कायनात का निज़ाम चला रहे हैं, और जब ये अकेला तने तनहा अल्लाह जल्ले शानू कायनात का निज़ाम चलाते हैं तो फिर इससे बात साबित होती है कि इबादत के लायक, सर झुकाने के लायक, सजदा करने के लायक और मन्नतें मांगने के लायक, रोजिया मांगने के लायक, शिफा मांगने के लायक, हर चीज का सवाल करने के लायक तने तना वो अल्लाह है कि उसी के सामने हम झुके, उसी की फरमाबरदारी करें, उसी के अहकाम पर चले, किसी और के अहकाम पर चलने की जरूरत नहीं है, और किसी और की ऐसी फरमाबरदारी की जिसमें अल्लाह की ना फरमानी होती हो ऐसी किसी की फरमाबरदारी की भी जरूरत नहीं है, और किसी और के सामने झुकने और सजदा करने की जरूरत नहीं है। तने तना एक अल्लाह के ज़ात है जो सारा निज़ाम चला रही है। तो यह सूरत सूरह इखलास बड़ी फजीलत वाली है, इसके अंदर तौहीद यानी कुरान करीम का एक पूरा सब्जेक्ट बयान हुआ है और इसकी फजीलत भी है। अल्लाह जल्ले शानुहु हमें इस सूरत की वजह से हमारे अंदर इखलास और हमारे अंदर तौहीद कामिल को पैदा फरमाए। अल्लाह जल्ले शानुहु हमें सही समझ और अमल की तौफीक नसीब फरमाए। सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सुभान अल्लाह व बिहमदिही, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह।